चहा पितो एक 40 बोलो 3000 3100 रुपये 3200 रुपये 3500 रुपये 3600 रुपये 3700 रुपये 3800 रुपये 39,000 4000 रुपये 4000 रुपये जो मशाका ले 4.5 है 2100 रुपये 2200 रुपये 2300 रुपये 2400 रुपये 2500 रुपये 2600 रुपये 2700 रुपये 2800 रुपये 3100 रुपये 3000 रुपये 3100 रुपये 3100 रुपये ज्यादा ये 3100 रुपये एक चार गणतीच बोलो सबके 1500 1600 1700 1800 1900 2000 रुपये 2100 2200 2300 2400 2500 रुपये करो 4.5 है 5.5 वो एक मिला को 5.5 बोलो जी बोलो 1500 रुपये 1600 रुपये 1700 रुपये 1800 रुपये 1900 रुपये ये 1900 बोलो 200 दिखा जी बोलो 200 रुपये ये माल भारी 7.5 7.5 7.5 को 7.5 रुपये करो ये 2 4 6 7 7 है 200 रुपये 200 रुपये ये 200 करो ये 200 300 400 रुपये यहाँ करो इंग्लिशर है ये गुजरात लाल है सर बोलो ये बोलो 1 2 3 बोलो 400 500 500 ब्याह करो ये ऊपर ये बोलो 300 वो माल देखो जी वो माल देखो काटो जी काटे तो मालूम पड़ता है पूरा ये फोटो में काट को दिखाना काटो बोलो 300 रुपए करो इसे नहीं तो चलो 100 रुपए 200 रुपए 300 रुपए 400 रुपए 400 रुपए इसे करे ये हाथ कर में 150 रुपए 200 रुपए 400 रुपए सेट कर पूरी 1 लाख पूरी 1 लाख बोलो ये अड़ेडी बोलो 200 बोलो 250 300 400 रुपए यहाँ करो बोलो 1 2 अरे बोलो
रुपये 600 रुपये 600 रुपये 640 600 रुपये 600 रुपये बोलो 600 700 800 800 रुपये से बोलो 800 900 1000 पूरा बोलो 2000 2100 2200 2300 पूरा 75 बोलो 2400 2500 2600 सेकंड बोलो 1 2 3 4 5 बोलो 800 1000 1100 रुपये बोलो 1 2 3 4 5 6 बोलो 600 700 800 रुपये ये मालूम है बोलो 400 500 600 75 करो कितने हुए बोलो 475 करो बोलो आज वो लाख 100 रुपये 150 रुपये 200 रुपये 75 करो 400 से करे के करो 6 ये दो गाड़ो दो रुपये
माल एकीच्या पैका अलग करू. हे 5.5 बोला. 500 अभिषेक करा. हे 5 आहे. 600 700 ममता. 1 2 3 4 1 पुढे बोलो 600 700 800 900 900 रंगनाथ करो. बोला जी. हो 1 1000 1100 1200 1300 1400 रंगनाथ. बोलो 2000. बोलो 3000. 2500 2600 2700 3000 रुपये. 3000 रुपये. 3000 रुपये. 3000 रुपये. 3000 रुपये. 3000 रुपये. यादे दोगली 100 रुपये. हे उगले ना 100 रुपये. यादे करे 3000 रुपये. 100 रुपये. 100 रुपये. बोलो 100 रुपये. 100 रुपये. 1500. 1500. ए यार 1500. 1500. 2000 रुपये रंगप्पा. हे जरा सांगतो 1500 रुपये. 1500 रुपये. तो 1 2 3 4 5 5.5. बोलो 1000 1100 1200 1200 रंगना. बोलो 1 2 3 4 5 6 बोलो. बोलो 800 5.5 1000 5.5 ये 1100 महबूब का तबस्सु. बोलो 1 2 3 4 5 6. बोलो 700 700 800 900. ये 900 सेकंड. ಅದೇ ಬದಲಾದ ದಿನಕ್ಕೆ ಬರೀ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ए 1200 की प्रति की होगी. ठीक में क्या चले छोड़ के रखो. बोलो 400. वो लाट देखो लाट. बोलो 100 150 200 200. वो 300 रुपए करो. 1500 1500. गंगप्पा 1600 1600 1600 1600 ममता. बोलो
रुपये बोलो 1 2 3 4 बोलो 800 900 1000 1100 ममता बोलो 1 2 3 4 5 बोलो 700 800 800 900 रुपये आकर 900 1 2 3 4 5 6 बोलो 500 600 रुपये आकर बोलो 1 पूरा नाक का 5 जरा सर करे 1 2 3 4 5 6 लाख 6 8 लाख बोलो 200 300 400 लगा मालेंगे 400 500 लगा 500 500 600 650 लगा 700 रुपये कर रहे हो सब पूरे चलो गाड़ी आओ जी गाड़ी लेने वाले गाड़ी ले जाने जगह पे कंडीशन गाड़ी आना जगह पे लेने के बाद 30,000 27,000 गाड़ी मारो 28,000 रुपये करो चलो 30,000 रुपये की मांग करें 30,000